Hello students, in our today's lecture of the redemption of the redeemable preferential, we are starting to the find out the necessary amount from the bank account. In the example, you have seen the various adjustment like for the redemption of the shares, the company will issue a new share or out of profit they are issuing, redeem the preferential, or sometimes they sold some investment or to maintain a cash balance, just this type of the adjustment are given in the sum. But to find out the exact number of the shares issued by the company, we can find out from the bank account. Let's see what are the transaction can be included in the bank transaction. That is the basic format of the cash or bank account. Opening balance we will write over here, and closing balance that should be maintained, that required cash we will write over here. If the new share or partly paid up share converted into the fully paid up share, that calls in arrears will debit in the cash account. Then if the investment are sold for the purpose of the redemption of the shares, then if we receive the cash, that is debit sales of the investment, then actual amount payable to the preference shareholders including premium, that this side, and the difference that we have to find out, that is issue of new share. कि आपको preference shareholders को इतना pay करना है, आपके पास opening balance इतनी है, calls मंगवाए तो उसकी payment हमें इतनी मिली, share of sale of investment sold किए तो 25,000 rupees का सपोज करो कि इन्वेस्टमेंट सोल्ड हुआ, तो बाकी की जितनी अमाउंट पेएबल होगी उतने की हम न्यू शेयर इश्यू करेंगे. सो टू फाइंड आउट द इश्यू ऑफ द न्यू शेयर फ्रॉम वी कैन फाइंड फ्रॉम द कैश और बैंक बैलेंस. हम कैश और बैंक बैलेंस में से कब फाइंड करेंगे? जब आपको सब में दिया गया है कि मिनिमम इतना कैश बैलेंस मेंटेन करना है, तो उस टाइम पे कैश और बैंक अकाउंट में से आप इश्यू ऑफ न्यू शेयर फाइंड कर सकते हैं. इजीली समझने के लिए हम इलस्ट्रेशन से स्टार्ट करेंगे. इलस्ट्रेशन नंबर 12. द बैलेंस शीट ऑफ द बाइबल कंपनी लिमिटेड एज ऑन 31st March 2016 इज एज अंडर. इक्विटी शेयर इज गिवन 12%, रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर विच इज ₹10 ईच, paid up to 8 rupees. So it's a partly paid up, 2 rupees per call should unpaid still. Then 14% redeemable preference share capital of ₹10 each fully paid. So there are two types of redeemable preference share, 12% redeemable preference share and 14% redeemable preference share, right? General reserve we have 15 lakh, PNL rupees 50,000, security premium 50,000. So these are the divisible profit out of we can use for the redemption of the preference share. So it's decided to redeem a 12% preference share at a premium of ₹10 and 14% redeemable preference share at a premium of 5. तो ये दोनों के दोनों रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने हैं, 12% वाले 10% के प्रीमियम से और 14% वाले 5% के प्रीमियम से हम रिडीम करेंगे. आफ्टर द कंप्लाइंग विद द नेसेसरी प्रोविजन ऑफ द कंपनीज एक्ट, इन्वेस्टमेंट वर सोल्ड ऑफ एट ₹1,50,000. इन्वेस्टमेंट 2 लाख रुपए के थे, वो 1,50,000 में सोल्ड कर दिए. नाउ बैंक बैलेंस टू बी मेंटेन इन द बिजनेस 50,000. बैंक बैलेंस 5 लाख रुपीज ओपनिंग बैलेंस है और 50,000 मेंटेन करके रखनी है. सो यहाँ पे हमें बैंक अकाउंट बना के प्राइस अमाउंट ऑफ द इश्यू ऑफ न्यू शेयर फाइंड करना है, राइट? फॉर दिस पर्पस 15% क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर आर इश्यूड एट अ प्रीमियम ऑफ 10% इन एडिक्वेट नंबर. यानी कि कितने के न्यू क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर इश्यू करने हैं वो हमें फाइंड करना है. एडिक्वेट यानी कि प्रॉपर नंबर हमें फाइंड करने हैं. After onwards same date the one bonus share of equity share held to be given and bonus was declared for the convenient partly paid up equity share into fully paid up equity share. और उसके बाद जितना भी CRR create होगा उस वो CRR use करके हमें न्यू बोनस शेयर भी इश्यू करने हैं. बोनस शेयर की एंट्री हमने आगे के चैप्टर में देखी थी, उसी तरह से होगी, राइट? सो
देख लेते हैं इसकी कैलकुलेशन क्या होगी. आपको क्या क्या पॉइंट्स कंसिडर करने हैं. दो टाइप के प्रेफरेंस शेयर है वो रिडीम करने हैं. बैलेंस 50,000 मेंटेन करना है. इन्वेस्टमेंट 1,50,000 रुपीज़ का सोल्ड हुआ है. और एडिक्वेट नंबर यानी कि न्यू इश्यू ऑफ द 15% क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर एट अ 10% प्रीमियम हमें फाइंड करना है. तो पहले हम थोड़ी बेसिक कैलकुलेशन कर लेते हैं, बाद में जनरल एंट्री करेंगे, राइट. इलस्ट्रेशन नंबर 12. एग्जाम में आपको ऐसे ही सम आएंगे 10 टू 12 मार्क्स के लिए. पहले तो देख लेते हैं कि कितना पे करना है, यानी कि रिडीम कितने करने हैं. सो 12% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर. पहले तो वो पार्टली पेड अप है. अगर वो फुल्ली पेड अप में कन्वर्ट हो जाते हैं तो कितने अमाउंट पे करनी पड़ेगी. सो 4 लाख रुपीस के शेयर हैं, 8 रुपीस पेड अप है, यानी कि 50,000 शेयर्स है. 50,000 शेयर्स इनटू रुपीस 10, दैट इज 10% प्रीमियम से रिडीम करने हैं. सो 5 लाख के 10% 50,000. सो 12% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर है, उसको रिडीम करने हैं 5 लाख 50,000 पे. और बाकी के 14% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर है वो है रुपीज 3 लाख के. उस पे हमने रिडीम करने हैं एट अ 5% प्रीमियम. सो 3 लाख के 5% कितने हुए, 15,000. 3,15,000 प्लस 5,50,000 टोटल 5,65,000 हमें शेयर होल्डर्स को, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को पे करने हैं. टोटल कितने पे करने हैं, 5,65,000. सो हम न्यू शेयर कितने इश्यू करेंगे, हमारे पास बैलेंस कितनी है वो देख लेते हैं. तो सबसे पहले हम बैंक और कैश अकाउंट बनाएंगे, उसमें से इश्यू ऑफ न्यू शेयर हैं वो फाइंड करेंगे. बाद में जो भी अमाउंट होगी वो हमें कैसे यूज़ करनी है, यानी कि आउट ऑफ जनरल रिजर्व PNL अकाउंट से हम कितनी अमाउंट लेंगे. बट सबसे पहले हमने न्यू शेयर कितने इशू किए हैं वो हमें फाइंड करना है. तो सबसे पहले हम लिखेंगे ओपनिंग बैलेंस. ओपनिंग बैलेंस क्या है, 5 लाख रुपीज़, राइट. बाद में हमने क्या किया, जो पार्टली पेड अप कॉल्स थे, पार्टली पेड अप शेयर थे, उसके कॉल मंगवाए, यानी कि 2 रुपीज़ पर शेयर. कितने मंगाए, 2 रुपीज़ पर शेयर. सो व्हेन वी आर इशूइंग द न्यू शेयर व्हाट विल बी द जनरल एंट्री. आपको न्यू शेयर जब मंगवाते हैं तो उसकी एंट्री तो पता ही है. तो लास्ट में जब हम कैश रिसीव करते हैं तो क्या आएगा, बैंक अकाउंट डेबिट टू प्रेफरेंस शेयर फाइनल कॉल अकाउंट. सो यहाँ पे लिखेंगे प्रेफरेंस शेयर फाइनल कॉल अकाउंट. कितना रुपीज, दैट इज कॉल्स इन एरियर्स. 50,000 शेयर्स थे, 2 रुपीज़ पर शेयर, 1 लाख रुपीज़ के न्यू शेयर इश्यू हुए, राइट. सो सबसे पहले तो जब हम पार्टली पेड अप में से फुली पेड अप में कन्वर्ट करेंगे तो ये शेयर की वैल्यू हमें 1 लाख रुपीज़ मिल जाएगी. बाद में एडजस्टमेंट दिया गया है कि 1,50,000 के इन्वेस्टमेंट सोल्ड हुए. सो 1,50,000 के सेल इन्वेस्टमेंट सोल्ड हुए तो एंट्री क्या आएगी, बैंक अकाउंट डेबिट टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट क्रेडिट. उसके प्रॉफिट एंड लॉस की भी एंट्री आएगी, बट वो हम आपको मैं बाद में समझाऊंगी. दैट इज सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट 1,50,000. देन एक्चुअल हमें कितना पेमेंट करना है प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को, सो 5,65,000. सो 12% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर विथ प्रीमियम 5,50,000. देन 14% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर
with premium, we are going to pay 3,15,000. टोटल 5,65,000 हमें पे करने हैं, तो अगर हम पे कर देते हैं तो इतनी अमाउंट आएगी. और एक और एडजस्टमेंट दिया गया है कि यू हैव टू मेंटेन द बैलेंस ऑफ ₹50,000 इन द बिजनेस. सो टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, दैट इज 50,000. क्लोजिंग बैलेंस 50,000 तो रह गया, तो बाकी का जो न्यू शेयर इश्यू है वो हमें फाइंड करना है कि कितने के शेयर हम इश्यू करेंगे टू एडिक्वेट द टोटल. दिस ये भी पेमेंट हो जाए, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को 5,65,000 भी मिल जाए और हमारे पास बिजनेस में 50,000 भी बच जाए और इतनी हमारे पास अवेलेबिलिटी कैश की है. तो हमें न्यू शेयर कितने इशू करने हैं वो हम इसमें से फाइंड करेंगे. तो लेट्स फाइंड 5,65,000 प्लस 50,000, दैट इज, सॉरी या इट विल कम 8,65,000. 8,65,000, 5 + 3, 8, सॉरी, दैट इज 9,15,000 टोटल ऑफ द बैंक बैलेंस. आउट ऑफ वी विल डिडक्ट 5 lakh rupees एंड 1 lakh rupees एंड 1,50,000. वी विल रिसीव 1,65,000. सो न्यू शेयर हम कितने इशू करेंगे? 1,65,000. सो न्यू शेयर इज 1,65,000. वो कौन से हैं? वो है 15% क्यूम्युलेटिव प्रेफरेंस शेयर. ये कौन से हैं? 15% क्यूम्युलेटिव प्रेफरेंस शेयर विच इज इश्यूड एट अ 10% प्रीमियम. सो इसमें 10% प्रीमियम की अमाउंट ऑलरेडी इंक्लूडेड है. दैट मीन्स 1,65,000 इज इक्वल्स टू 110. सो 100 पे उसकी फेस वैल्यू कितनी आएगी? 1,50,000. कितनी आएगी? 1,50,000. सो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर इज इक्वल्स टू 1,50,000 एंड 15,000 इज सिक्योरिटी प्रीमियम. 15,000 क्या आएगा? सिक्योरिटी प्रीमियम. कैरफुली रिमेंबर, सिक्योरिटी प्रीमियम 15,000 आएगा और टोटल प्रीमियम हमें पे करना है टू द प्रेफरेंस शेयर होल्डर, दिस इज 50,000, दैट इज 15,000, राइट? सो हमें न्यू शेयर कितने इशू किए? 1,65,000 रुपीज के विथ 10% प्रीमियम, दैट इज 1,50,000 एंड 15,000. तो हम प्रोविजन अब कैसे बनाएंगे वो कैलकुलेट कर लेते हैं. टोटल हमें पे करने हैं 8,65,000 रुपीज, राइट? उसमें से 65,000 रुपीज तो सिक्योरिटी प्रीमियम है, राइट? तो ओपनिंग बैलेंस ऑफ द सिक्योरिटी प्रीमियम इज 50,000. सिक्योरिटी प्रीमियम की ओपनिंग बैलेंस 50,000 है और यहाँ पे न्यू 15,000 भी आ गए, यानी कि टोटल हमारे पास एडिक्वेट नंबर, सॉरी, सफिशियंट बैलेंस है कि हम सिक्योरिटी प्रीमियम में से प्रीमियम की अमाउंट पे कर सकें. तो ये हम 65,000 है वो 50,000 पहले के और 15,000 जो अभी न्यू इश्यू किए तभी रिसीव हुए, तो टोटल एडिक्वेट अमाउंट हो गई. सो हमें ये सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट में से ही हम पे कर देंगे. बाकी के कितने बचे हैं? 8 lakh rupees. 8 lakh rupees में से 1,50,000 के तो हमने न्यू शेयर इश्यू किए हैं, बाकी का कितना बचा? 6,50,000. 6,50,000 का हम CRR क्रिएट करेंगे. अब देख लेते हैं किस में से करेंगे. तो जनरल रिजर्व में 15 lakh rupees हैं, दैट इज इनफ बैलेंस इज देयर. सो जनरल रिजर्व में से 6,50,000 का हम CRR क्रिएट करेंगे, दैट इज कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट. अंडरस्टूड?
अब इसी बेसिस पे, ये बेसिक कैलकुलेशन पे अब हम जर्नल एंट्रीज करेंगे। तो जर्नल एंट्रीज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली एंट्री आएगी पार्टली पेड अप, जो शेयर है उसे फुल्ली पेड अप में कन्वर्ट करने के लिए जो कॉल अमाउंट है वो इश्यू करेंगे, यानी कि वो मंगवाएंगे। सो प्रेफरेंस शेयर फाइनल कॉल अकाउंट डेबिट टू 12% ऑफ द प्रेफरेंस शेयर। तो सबसे पहले कॉल की अमाउंट मंगवाएंगे, दैट इज 1 लाख रुपीज। 1 लाख रुपीज कैसे आई, जो हमने ऑलरेडी कैलकुलेट की थी, 50,000 शेयर्स, 2 रुपीज बाकी थे, राइट? सो वो अमाउंट हम मंगवाएंगे। अब दूसरी एंट्री आएगी जब हम फाइनल कॉल की अमाउंट रिसीव करेंगे, दैट इज बैंक अकाउंट डेबिट 1 लाख टू प्रेफरेंस शेयर फाइनल कॉल अकाउंट क्रेडिट 1 लाख रुपीज। सो 1 लाख रुपीज के हमने रिसीव कर लिए है और उसकी एंट्री बैंक अकाउंट में भी हमने पहले ही कैलकुलेट करके रखी है। तो सबसे पहले हम पार्टली पेड अप प्रेफरेंस है उसे फुल्ली पेड अप में कन्वर्ट करेंगे। नाउ थर्ड पॉइंट, देन एंट्री आएगी सेल ऑफ द इन्वेस्टमेंट। अब एंट्री आएगी सेल ऑफ द इन्वेस्टमेंट की। हमने इन्वेस्टमेंट सेल किए हैं 1,50,000 रुपीज के, राइट? सो बैंक अकाउंट डेबिट रुपीज 1,50,000। एक्चुअल में बैलेंस कितनी थी बैंक, यानी कि इन्वेस्टमेंट की बैलेंस कितनी थी, 2 लाख रुपीज। हमने 1,50,000 रुपीज में सेल की, तो 50,000 का लॉस हुआ। तो ये लॉस हम कहाँ लेके जाएंगे, पीएनएल अकाउंट में, राइट? सो पीएनएल अकाउंट डेबिट रुपीज 50,000 टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट क्रेडिट 2 लाख रुपीज। सो 2 लाख रुपीज के इन्वेस्टमेंट सोल्ड हो गए। नाउ फोर्थ एंट्री, अब हमें जो अब एंट्री आएगी व्हेन वी डिसाइड टू रिडीम द प्रेफरेंस शेयर। सो कितने, 2 टाइप के प्रेफरेंस शेयर हम रिडीम कर रहे हैं, राइट? सो 12% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर अकाउंट डेबिट, देन 14% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर अकाउंट डेबिट, देन वी बोथ द रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर आर रिडीम एट अ प्रीमियम। सो प्रीमियम ऑफ रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर डेबिट टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स। तो टोटल अमाउंट कितनी है, 8,65,000, राइट? वो हमने कैलकुलेट पहले ही की है। 5 लाख प्लस 3 लाख एंड प्रीमियम की अमाउंट है 50,000 प्लस 15,000, दैट इज 65,000। सो प्रीमियम की अमाउंट है 65,000, 12% प्रेफरेंस शेयर की अमाउंट है 5 लाख रुपीज एंड हियर इट्स 3 लाख रुपीज। सो टोटल अमाउंट पेएबल टू द प्रेफरेंस शेयर होल्डर इज 8,65,000। सो फर्स्ट एंट्री, व्हेन वी डिसाइड टू रिडीम द रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर विद प्रीमियम। अब ये 8,65,000 रुपीज हमें पे करने हैं, वो पे करने के लिए प्रोविजन क्रिएट करेंगे। तो पहली प्रोविजन आएगी CRR क्रिएट करेंगे, राइट? सो हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया है 6,50,000 का हम CRR क्रिएट करेंगे फ्रॉम द जनरल रिजर्व। सो जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट 6,50,000 टू कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट 6,50,000। तो पहली प्रोविजन हो गई कि 8,65,000 हमें पे करने हैं, उसमें से 6,50,000 का हम CRR क्रिएट करेंगे। देन सेकंड पॉइंट है, अब हम न्यू इश्यू करेंगे कितने अमाउंट के, तो वो भी हमने कैलकुलेट करके रखे हैं। 1,65,000 रुपीज़ के न्यू शेयर
that is 1,50,000 with security premium 15,000. सो हमने जब इश्यू किए न्यू शेयर तो एंट्री आएगी बैंक अकाउंट डेबिट रुपीज़ 1,65,000 टू 15% क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर ऑफ रुपीज़ 1,50,000 एंड टू सिक्योरिटी प्रीमियम ऑफ रुपीज़ 15,000 राइट आउट ऑफ 8,65,000 CRR भी क्रिएट हो गया न्यू शेयर भी इश्यू हो गए बाकी की प्रीमियम की जो 65,000 अमाउंट है वो हम किस में से पे करेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम में से करेंगे तो उसकी एंट्री आएगी एंट्री नंबर 7 दैट इज सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट 65,000 टू प्रीमियम ऑन रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर रुपीज 65,000 राइट प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है वो डिसाइड हुआ उसके बाद प्रोविजन भी हुई न्यू शेयर भी इश्यू हो गए अब हम पेमेंट करेंगे टू द प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स तो एंट्री आएगी प्रेफरेंस शेयर होल्डर अकाउंट डेबिट 8,65,000 टू बैंक अकाउंट क्रेडिट 8,65,000 पे हो गए अब न्यू एंट्री दी गई है दैट इज वन बोनस शेयर ऑफ द टू इक्विटी शेयर हेल्ड इज गिवन एज अ बोनस सो जो जिसके पास दो इक्विटी शेयर है उसको एक बोनस शेयर इश्यू करना है आफ्टर द कन्वर्टिंग पार्टली पेड अप इक्विटी शेयर एंड टू फुली पेड इक्विटी शेयर दैट इज जो 9 रुपीज़ के अनपेड हैं 9 रुपीज़ के पेड अप है 1 रुपी अनपेड है सो पहले तो हमें ये बाकी का पेड पार्टली पेड अप में से फुली पेड अप में कन्वर्ट करना पड़ेगा वो भी बोनस होगा और बाद में टू इक्विटी शेयर होल्डर्स को 1 इक्विटी शेयर हम एज अ बोनस देंगे तो सबसे पहले हम पार्टली में से फुली पेड अप में कन्वर्ट करेंगे और टोटल अमाउंट देखेंगे राइट अनपेड अमाउंट 1 रुपीज है तो टोटल इक्विटी शेयर अनपेड अमाउंट टोटल 1,00,000 रुपीज हुई तो सबसे पहले हम प्रोविजन कर लेते हैं और कैलकुलेशन कर लेते हैं 1,00,000 रुपीज का क्या होगा जो पार्टली में से फुली पेड अप में कन्वर्ट करेंगे वो होगा और आपको पता है पार्टली पेड अप में से फुली पेड अप में कन्वर्ट कर रहे होते हैं तो हम CRR यूज नहीं कर सकते सिक्योरिटी प्रीमियम यूज नहीं कर सकते तो CRR एंड सिक्योरिटी प्रीमियम कैन नॉट बी यूज सो 1,00,000 रुपीज वी कैन यूज फ्रॉम द जनरल रिजर्व सो ये 1,00,000 रुपये हम जनरल रिजर्व में से लेंगे बाकी के हमें क्या जिसके पास 2 इक्विटी शेयर है उसको 1 बोनस में देना है तो टोटल नंबर ऑफ द शेयर कितने हैं अब हो गए 10,00,000 रुपीज डिवाइड बाय 10 यानी कि 1,00,000 1,00,000 शेयर हैं तो टोटल न्यू शेयर बोनस शेयर कितने इश्यू होंगे 50,000 इंटू 10 दैट इज 5,00,000 रुपीज सो नए इश्यू शेयर होंगे 5,00,000 रुपीज और हमारे पास CRR क्रिएट हुआ है CRR कितना क्रिएट हुआ है 6,50,000 सो दैट इज द इनफ अमाउंट सो हम CRR में से 5,00,000 रुपीज के बोनस शेयर दे देंगे और जो पार्टली पेड अप में से कन्वर्ट होंगे वो जनरल रिजर्व में से देंगे राइट सो पहले तो प्रोविजन क्रिएट कर लेते हैं 9th एंट्री दैट इज जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट 1,00,000 रुपीज देन CRR अकाउंट डेबिट 5,00,000 रुपीज टू बोनस टू शेयर होल्डर अकाउंट डेबिट 6,00,000 रुपीज अब पहली एंट्री कौन सी होगी जो भी हमने पार्टली पेड अप में कन्वर्ट किए हैं उसकी सो इक्विटी शेयर
final call account debit rupees 1 lakh, 2 equity share capital 1 lakh, then 11th entry bonus 2 shareholder account debit 1 lakh rupees, 2 equity share final call account. ये हमने 5th चैप्टर में की थी, सेम वही एंट्री है. अब हम CRR में से बोनस शेयर 5 लाख रुपीस के दे देंगे, तो उसकी एंट्री आएगी बोनस 2 शेयर होल्डर अकाउंट डेबिट ऑफ रुपीस 5 लाख, 2 इक्विटी शेयर कैपिटल ऑफ रुपीस 5 लाख. सो इतनी एंट्रीज आपको करनी है. तो सबसे पहले हमने क्या किया, पहले तो बैलेंस फाइंड की, न्यू शेयर कितने इशू होंगे, प्रीमियम की अमाउंट फाइंड की, बाद में कैलकुलेशन किया कि CRR का कितना क्रिएट होगा, उसके बाद में एंट्री स्टार्ट की. सो सबसे पहले एंट्री फाइनल कॉल की, यानी कि जो भी पार्टली पेड अप था उसको फुली पेड अप में कन्वर्ट किया. देन रिडीम करने का डिसाइड किया, डिसाइड करने के बाद प्रोविजन की, अगर प्रोविजन के बाद भी न्यू शेयर इशू करने पड़े तो उसका किया. देन प्रीमियम की अमाउंट सिक्योरिटी प्रीमियम में से कलेक्ट की और अल्टीमेटली शेयर होल्डर्स को पे कर दिया. ये पे करने के बाद जो भी बोनस शेयर की एडिशनल एंट्री थी वो बोनस शेयर की एडिशनल एंट्री की. समझ में आया? थैंक यू.